आज आम बाहर कोरापुट जिला लक्ष्मीपुर ब्लॉक अंतर्गत उपर चंपी एरिया गदगदा वाटरफॉल देखा। घाटी रास्ता अतिक्रम कलापर आम आसी पहुंचल झरणा पाखे। वर्षा दिन हो पानी टिके गोलिया अच्छी। पूरा नेचुरल स्विमिंग पूल भाया लगे। गाधेवा सांग को मनोरम दृश्य देखिए। जुआड़े देखिए सियाड़े ग्रीन ग्रीन ही तुमको देखा फुल बोबाल पूरा।